शायद सही कहते हैं लोग, दुनिया देखने के लिए नजर नहीं, नजरिया चाहिए। कौन हूँ मैं? रिया। अरे यार, तो हर बार कैसे पहचान लेती है? तू मेरी बेस्ट फ्रेंड है। तुम ये क्या कर रही हो? मैं मिट्टी में अपने सपने बना रही हूँ। सपना? मिट्टी में से सपने कैसे निकल सकते हैं? मिट्टी में से तो बड़े बड़े पेड़ निकलते हैं, तो मेरा छोटा सा सपना क्यों नहीं? ये किस लिए? तुम्हारे सपनों में रंग भरने के लिए। मम्मा कहती है कि कोई भी सपना बेरंग अच्छा नहीं लगता है। तुमने मुझे मिट्टी का रंग दिया, इसीलिए मैंने तुम्हें ये दिया। क्योंकि ब्लैक एंड व्हाइट जिंदगी में कलर भरना भी तो बहुत जरूरी है ना।